সো এইবারে গাইজ পারনে হবে রোজ মহাভোজ মিনিমাম প্রাইসে গাইজ ম্যাক্সিমাম মেনু 799 তে আপনি যে 40 টারও বেশি মেনু পেয়ে যাবেন 1-99 আপনি পেয়ে যাবেন 55 টিরও বেশি খাবারের মেনু ইউ মে মি গো লোকো ये गाइस रहा पापदा माच इसका गाइस मार्केट में काफ़ी ज़्यादा डिमांड रहता है मटन आप ट्राई करना बासुंदी पुलाव के साथ और चिकन ट्राई करना आप राइस के साथ यहाँ पर गाइस एक कोमला भोग कैरमल कस्टर्ड फन स्पेशल लैंगचा केसरिया जलेबी विथ राबड़ी এবার ফার্নে হবে রোজ মহাভোজ ষষ্ঠী থেকে একাদশী প্রতি বছরের মতন গাইস এবছরও ফার্ন নিয়ে চলে এসেছে আনলিমিটেড বেঙ্গলি ফুড বাফে ষষ্ঠী থেকে একাদশ 799 রুপিস থেকে গাইস স্টার্ট আনলিমিটেড ফুড বাফে মেনুর মধ্যে রয়েছে বাঙালি স্পেশাল মটন চিকেন ফিশ প্রন প্রনের মধ্যে গাইস এচুড় চিংড়ি চিংড়ি মাছের মালাইকারি তো রয়েছেই অ্যান্ড ফিশ গাইস ফিশের মধ্যে তো এত কিছু আছে দই কাতলা বাটা মাছ মোরলা মাছ পাবদা ভুনা तो अगर गाइस आप बंगाली कुजीन का फैन हो बंगाली फूड का फैन हो तो आपको 799 रुपीस में 799 रुपए में आपको अनलिमिटेड बंगाली वेज फूड भी देखने को मिलेगा तो एक बार गाइस फर्ने हबे रोज महाभोज मिनिमम प्राइस है गाइस मैक्सिमम मेनू 799 तक अपनी जो 40 तारो बेसी मेनू पे जावेन 1-99 আপনি পেয়ে যাবেন 55টিরও বেশি খাবারের মেনু সো ভিতরে যাবো গাইস মেনু পড়ার দরকার নেই কেন কি খাবার আমাদের এখানে রেডি আছে আসুন ভিতরে দুর্গাপুজোর থিম বেসড সাজানো থাকবে রেস্টুরেন্ট অ্যাট এ টাইম 600 পিপল যে একসাথে বসে নিজের লাঞ্চ বা ডিনার করতে পারবেন টেবিলে বসে গাইস আমি ডিটেলসে বলবো বাট তার আগে খাবার রেডি আছে লাইভ কাউন্টারে এইরকম পুজোতে ফুড বুফে বেঙ্গলি ফুড বুফে সাজানো থাকবে একটা একটা করে বলেছি যেহেতু সবার প্রথমে মিষ্টি এখানে সাজানো আছে এখানে বেশ কিছু মিষ্টি পেয়ে যাবেন কমলা ভোগ ক্যারামেল কাস্টার্ড অন স্পেশাল ল্যাংচা কেশরিয়া জলেবি উইথ রাবড়ি তো এটি হলো ডেজার্ট আইটেম তারপরে আমরা যাব স্টার্টার্স তো স্টার্টার্সে যাওয়ার আগে গাইস বেঙ্গলিতে মানে বাঙালি বুফেতে বিভিন্ন ধরনের স্যালাড অ্যান্ড ভাজাভুজি থাকে তো এখানে সমস্ত রকম ভাজাভুজি অ্যাভেলেবেল আছে বড়ি ভাজা লাল শাক ভাজা পটল ভাজা ঢেঁড়স ভাজা পটল ভাজা করলা ভাজা আলু ভাজা স্যালাড ভেন্ডি ভাজা সমস্ত কিছু আছে এটি হলো স্যালাড আইটেমস লাইভ কাউন্টারে গাইস সমস্ত খাবার অ্যাভেলেবেল আছে অ্যান্ড এখানে গাইস চলে আসুন এটা হচ্ছে মেন মেনু তো এখানে গাইস মেন আইটেম রাখা আছে চিকেন মাটন ফিশ ভেজ সমস্ত কিছু বিভিন্ন ধরনের বেঙ্গলি ফুড আইটেম গাইস এখানে রাখা আছে আমি একটা একটা করে দেখাচ্ছি তো যে লোক গাইস ভেজিটেরিয়ান হো নবরাত্রি স্পেশাল উন লোকের পাস ভি বেঙ্গলি ফুড মে গাইস কাফি সারা ভেজ আইটেম হ্যাঁ ইফ ইউ আর আ গাইস বেঙ্গলি ফুড লভার দেন ইয়ে গাইস 799 কা বুফে আপকে লিয়ে সো এক এক করে আমি প্রত্যেকটা মেনু দেখাচ্ছি প্রথমে স্টার্ট করি ভেজ থেকেই মোচার ঘণ্ট ফুলকপি আলু কষা বাঙালির প্রিয় ছেঁচড়া বড়ি দিয়ে পালং শাগের ঘণ্ট ঝিঙে আলু পোস্ত কষা কষা আলুর দম বাঙালি স্টাইল পনির কষা ধোকার ডালনা নারকেল দিয়ে ছোলার ডাল বাসন্তী পোলাও আর ঘি ভাত সাথে এখানে আপনি পেয়ে যাবেন রাধা বল্লভী বেবি নান বেবি কুলচা ফুলকো লুচি ফিশ ব্যাটার ফ্রাই এখান থেকে শুরু হলো গাইস নন ভেজের আইটেম তাও আবার স্টার্টারে ফিশ ব্যাটার ফ্রাই চিংড়ি মাছের কাটলেট বেগুনি ভেজিটেবল চপ সো দুটো স্টার্টার ভেজ দুটো নন ভেজ স্টার্টার এখানে আপনি দেখতে পেয়ে যাচ্ছেন অ্যান্ড এখানে মকটেল ড্রিঙ্ক আছে কিছু লেবু পাতার শরবত আর ফ্রুট শরবত তো যখন মাছ থেকে স্টার্টই করি তো সবার প্রথমে চিংড়ি মাছের মালাই কারি দেন দই কাতলা দেন এইটা গাইস হচ্ছে পাবদা মাছের ভুনা কারি সর্ষে বাটা দিয়ে বাটা মাছের ঝাল ট্যাংরা মাছের ঝাল মোরলা মাছের তেল ঝাল 1, 2, 3, 4, 5, 6 ছ রকমের তো শুধুমাত্র মাছের আইটেম দেন আবার ব্যাটার ফ্রাই আছে কাটলেট আছে মাছের গাইস এত বেশি আইটেম দেখতে পাওয়া যাচ্ছেন কমসে কম 5-6 রকমের তো মাছের আইটেম আছে দেন চলে আসি সব থেকে অ্যাট্রাকশন যেটা আমার ফর্নের সব থেকে বেশি ভালো লাগে পুরো আসানসোলের মধ্যে যদি মাটন আমাকে কোথাও ভালো লাগে সেটা ফর্নের সো এর আগে আমি অনেকবার আনলিমিটেড ফুড বুফে বানিয়েছি আপনারা এসেছেন নিশ্চয়ই আপনাদেরকে ভালো লেগেছে ফুডের কোয়ালিটি যারা নতুন দেখছেন এই ভিডিওটি তাদের জন্য আমি বলতে চাই ফর্নে আমাকে
মানে আসানসোলে পুরো আসানসোলের মধ্যে যদি মটন আমার কোথাও ভালো লাগে খেতে তো সেটি ফার্নে। আই এম আ বিগ ফ্যান অফ দিস মটন, ইভেন চেটি আনলিমিটেড ফুড বা ভেতরে এটা গোটা মশলা দিয়ে খাসি মাংসর ঝোল। জেনারেলি আমার ফেভারিট যে কম্বিনেশন হচ্ছে এই খাসি মাংস দিয়ে আমি ফুলকোর লুচি পছন্দ করি অথবা বাসন্তি পোলাও। এখানে সমস্ত কিছু অপশন আছে আর প্রত্যেকটাই হচ্ছে আনলিমিটেড। দেন চলে আসি চিকেন, বাঙালির প্রিয় আলু দিয়ে মুরগির কষা, আর এখানে লাস্টে হচ্ছে মাছের মাথা দিয়ে সোনা মুগ ডাল। আরও গাইজ অনেক কিছু আইটেম আছে, সব আপনি এই পুজোতে পেয়ে যাবেন। ষষ্ঠী থেকে একাদশী এই সমস্ত আইটেম আপনি পেয়ে যাবেন আনলিমিটেড। ষষ্ঠী, সপ্তমী, অষ্টমী, নবমী, দশমী, একাদশী পর্যন্ত এই অফার থাকবে। নিচে গাইজ আমি নাম্বার দিয়ে দিয়েছি, নাম্বার আপনি প্রি বুকিং করতে পারেন। যদি প্রি বুকিং করেন তাহলে 10% অফ হবে। যে স্টার্টিং প্রাইস আছে ওটা 799। সবার প্রথমে এখানকার অ্যাম্বিয়েন্সটা ভীষণ সুন্দর, বেশ একটা মানে ঘরোয়া বিহেভিয়ার সবার মধ্যেই রয়েছে, স্টাফদের বিহেভিয়ার খুব ভালো। আর আমরা তো যে কোনো অকেশানে আমার ফ্যামিলি, আজকে যেমন আমার মেয়ের বান্ধবীর জন্মদিন, তো যে কোনো অকেশান বা গেট টুগেদার হোক আমরা সবসময় এখানেই প্রেফার করি। আর এখানে যেমন ষষ্ঠী থেকে একাদশী পর্যন্ত দেখুন একটা শারদীয়ার মহাভোজ উৎসব চলবে, বেঙ্গলি ডিশ এবং নানা রকম ডিশ আপনারা সবাই পাবেন। তো আমি সবাইকে রিকোয়েস্ট করব পুজোর সময় চুটিয়ে খাওয়া দাওয়া করুন এবং সবাই আসুন এখানে, খুব ভালো লাগবে। সো ফাইনালি গাইজ আমরা আজকা যে হ্যাঁ আনলিমিটেড ফুড বাফে এনজয় করতে কে লিয়ে রেডি। উসে পেলে কুছ বেসিক ইনফরমেশন গাইজ মে আপকো বাতানা চাহুঙ্গা। সবসে গাইজ যে হ্যাঁ মিনিমাম প্রাইস মে আপকো যে হ্যাঁ ইয়ে বেঙ্গলি ফুড বাফে ইস বার আপকো দেখনে কো মিল জায়েগি। ইয়াহা পে গাইজ আপকো যে হ্যাঁ ফিশ, চিকেন, ইভেন ভেজ কা ভি কাফি সারা আইটেম মিল জায়েগা। সো নবরাত্রি স্পেশাল 799 মে গাইজ আপকো কাফি সারা ভেজ আইটেম দেখনে কো মিলেগা। ইফ ইউ আর গাইজ আ বিগ ফ্যান অফ বেঙ্গলি ফুড দেন ইয়ে গাইজ বেঙ্গলি ফুড বাফে ইস দুর্গা পূজা আপকে লিয়ে হ্যায়। প্রিমিয়াম ফুড বাফে গাইজ যে 1299 মে হ্যায়, ইয়াহা পে আপকো চিকেন, মটন অ্যান্ড উসকে সাথ কাফি সারা এক্সট্রা ফিশেস, প্রন, বহুত কাফি কুছ দেখনে কো মিলতা হ্যায়, ইনক্লুডিং চিকেন ভি হ্যায়, চিকেন, ফিশ, প্রন অ্যান্ড কাফি সারা ভেজ আইটেম ভি দেখনে কো মিলতা হ্যায়। ইয়ে গাইজ আপকো আ জায়েগা 1299 পে, ইয়ে হ্যায় প্রিমিয়াম ফুড বাফে। আগর আপ গাইজ মটন খানা পসন্দ নহীঁ করতে হো অ্যান্ড তো ফির আপ যে হ্যায় 799 ওয়ালে পে যা সকতে হো, যো কি ইকোনমিক ফুড বাফে হ্যায়। 799 মে আপকো जो है चिकन देखने को मिलेगा, काफ़ी सारे फिश आइटम देखने को मिलेगा एंड वेज आइटम भी काफ़ी सारा देखने को मिलेगा। सो यहाँ पर गाइस आपको लीकर में 25% का ऑफ देखने को मिलता है, आप चाहो तो रेस्टोरेंट में भी मंगा सकते हो। प्री पूजा सेलिब्रेशन इन ফার্ন রেসিডেন্সি, আমরা সব পরিবারে আজকে চলে এসেছি পুজোর আগের সবাই মিলে একসাথে ডিনার করতে। এদের হাইজেনিক এবং আতিথেয়তা আমাদের প্রতি, এটা আমাদেরকে প্রচণ্ড আকর্ষণ করে। আপনারাও সবাই আসুন, এসে পরে এই ওয়েদারটা আপনারা এনজয় করুন, এখানকার অ্যাটমসফিয়ার এবং হাইজেনিক পরিবেশটা। এখানে গাইজ বাঙালি খাবার আগে ভাজা ভুজি। সো বেঙ্গলি ফুড সে পেলে গাইজ কুছ আমলোক কাজ স্পেশাল ফ্রাইড আইটেমস হতা, জেসে বড়ি ভাজা ইয়ে মানে লে লিয়া, পটল ভাজা মেরা ফেভারিট মানে এক হি লিয়া গাইজ কিউকি মেন মেনু মে কাফি জ্যাদা খানা হ্যায় মুঝে সব খানা হোগা, ভেন্ডি ভাজা অ্যান্ড আলু ভাজা। ইসকে বাদ আপকো জো হ্যায় স্যালাড ওগেরা দেখনে কো মিলতা হ্যায়। यहाँ पर गाइस मसाला भिंडी है, ओके ये मैं थोड़ा सा ले लेता हूँ एंड गाइस करेला भाजा, एटा सादा भात साथे खेते खूब ही टेस्टी लगे, अने के खाए ना किंतु आमी पसंद करी तेतो खेते। एखाने देखे खूब भालो लगलो कि करला भाजाटाओ आछे। सो यहाँ पर गाइस कुछ मैं ऑनियन स्लाइसेस लेना पसंद करूँगा एंड दो स्लाइसेस खीरा। अब ये मैं एक्चुअली राइस के साथ खाने वाला था बट मुझे तेतो पसंद है, तेतो जिनिस आमार खूब पसंद, एटा होच्छे करला भाजा। अब गाइज हम लोग लेंगे आलू फूलकोपी कोशा। तो ये गाइज काफ़ी पॉपुलर एक बंगाली फूड है जो कि बंगाली घर में जो है रेगुलर बेसिस पर बनाई जाती है। तो अब गाइज हमें देखने को मिलेगा यहाँ पे पालंग साग दिए बोड़ी दिए घंटो, पालंग साग बोड़ी देके एक स्पेशल घंटो बनता है गाइज, सबसे पॉपुलर वन ऑफ द फेमस डिश इन बंगाली फूड। ये है गाइज झींगे आलू पोस्तो, एक होता है नॉर्मल आलू पोस्तो, एक होता है झींगे आलू पोस्तो। तो ये गाइज एकदम ऑथेंटिक आपको झींगे आलू पोस्तो देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको जो है ग्रीन चिली भी देखने को मिलता है एंड इसमें बहुत ही एक अच्छा खुशबू आ रहा है। अब गाइज हम लोग देखेंगे आलू कोसा, ये कोसे कोसे आलू कोसा है। मैं यहाँ पर गाइज दो आलू कोसा ले लेता हूँ।
अब गाइज है सो बंगाली स्टाइल गाइज, ये पनीर आपको देखने को मिलेगा, बंगाली स्टाइल है ये पनीर का आइटम, आपने काफ़ी खाया होगा काफ़ी कुछ आइटम, बट ये बंगाली स्टाइल पनीर आपको देखने को मिलेगा। ये भी गाइज मैं ले लेता हूँ। अब गाइज ये ढोकर डालना, दिस इज़ वन ऑफ माई फेवरेट बंगाली डिश, जो कि मुझे नॉनवेज से भी काफ़ी ज़्यादा पसंद है, वो है गाइज ढोकर डालना। एक तरह का दाल से बनता है और क्यूब क्यूब, आप देख के बिल्कुल जब आप इसे ट्राई करोगे तो आप बिल्कुल समझ में नहीं आएगा कि क्या खा रहे हैं, और इतना टेस्टी होता है कि इसमें नॉनवेज भी इसके साथ फेल है। बंगाली लोग इसे काफ़ी पसंद करते हैं, इसे पूड़ी के साथ खाना पसंद करते हैं। ये है गाइस नारकेल दिए छोला दाल, नारियल के साथ बनता है चना दाल, काफ़ी फेमस है ये गाइस। मैंने जो है लगभग सारा जो है वेज आइटम ले लिया, 799 में जो इकोनॉमिक फूड बफे है उसमें आपको 40 प्लस बंगाली फूड आइटम देखने को मिलता है, जिसमें से मैंने जो है मेजर वेज जो है डिश ले लिया। अब इसके साथ आप ट्राई कर सकते हो, कॉम्बिनेशन जो है मैं आपको बता देता हूँ, ये घी भात के साथ, घी भात भी आइटम में है तो नॉर्मल आप जो है घी भात के साथ ले सकते हो। अगर आपको बासुंती पुलाव पसंद है तो आप बासुंती पुलाव का ले सकते हो, बट कौन सा आइटम किसके साथ आप लोगे ये गाइस मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आप आलू दम, कौशा आलू दम, पनीर और धोखा डालना छोला, ये आप गाइस ले सकते हो फुलको लूची के साथ। ये रहा गाइस हमारा फुलको लूची, तो ये फुलको लूची के साथ आप गाइस ले सकते हो। अदरवाइज अगर आप टेस्ट चेंज करना चाहते हो तो काफ़ी सारा और ऑप्शन देखने को मिलेगा, जैसे तो बेबी कुलचा, बेबी नान एंड राधा वल्लभी के साथ भी गाइस आप जो है ये चीज़ ले सकते हो। ये कुछ आइटम जो मैंने आपको बताया ये आप गाइस राधा वल्लभी के साथ भी ले सकते हो, तो ये गर्मा गर्म राधा वल्लभी और काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। एंड जो आलू पोस्तो, झींगा आलू पोस्तो, पालंग साग बोड़ी दिए घंटो, आलू फुलकोपी, इसे आप गाइस लो घी भात के साथ, तो ये कॉम्बिनेशन जो है बेस्ट रहेगा। तो अभी गाइस हम लोग जो है जैसे कि मैंने बताया तो मैं राधा वल्लभी के साथ ट्राई करता हूँ छोला दाल। सो यहाँ गाइस देख सकते हैं राधा वल्लभी में काफ़ी ज़्यादा फीलिंग है, एंड अभी मैंने इसको चना दाल के साथ, मैंने छोला दाल नारकोल दिए छोला दाल के साथ ट्राई कर लम। ये मेरे गाइस वन ऑफ माय फेवरेट डिश है, मैं आगे बोलूँ धोखा डालना मैं खुद पसंद। सो गाइस ट्रस्ट में गाइस इससे पहले मैंने इतना ज़्यादा टेस्टी वेज खाना नहीं खाया, यहाँ पर हर वेज खाना गाइस इतना टेस्टी है, और खास करके बंगाली फूड मुझे बहुत ही पसंद है पर्सनल लेवल पे, क्योंकि मेरा कंफर्ट फूड है बंगाली फूड। तो अब गाइस मैंने जो है ब्रेड के साथ, पूड़ी के साथ जो है जो भी आइटम खा लिया, अब गाइस मैं ट्राई करूँगा राइस के साथ घी भाते साथे आलू फुलकोपी, पालंग साग और आलू पोस्तो। तो गाइज मैंने ले लिया है राइस एंड ऊपर से गाइज ये घी भात, और इसके साथ मैंने 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 वेज आइटम ले लिया, बट जो जैसे कि मैंने बताया कि घी भाते साथ है झींगे आलू पोस्तो, पालंग साग दिए बोड़ी दिए घंटो और कौसा फुलकोपी, टाई सब तक बेस्ट लगे, एंड है मोचा मोचार घंटो आचे, एटाई सब तक बेस्ट लगे गाइज प्लेन राइस के साथ। आपनारा चाहले बासंती पुलाव के साथ भी ये आइटम खा सकते हो, बट मुझे जो है घी भात के साथ ये बेटर लगता है, अलग ही फ्लेवर है गाइस, अलग ही टेस्ट के साथ। तो इसके बाद गाइस हम लोग चलेंगे अब नॉन वेज की तरफ। ये गाइस जो है बंगाली फूड बफे, ये आपको जो है बैंकेट हॉल में देखने को मिलती है, एट ए टाइम 600 कैपेसिटी है, 600 लोगों का कैपेसिटी है, बैठ के जो है अपना लंच या फिर डिनर एंजॉय कर सकते हैं। आपको बैकग्राउंड में ढाक का म्यूज़िक देखने को मिलेगा, ढाकर म्यूज़िक गाइस अपना सुनते पारबें। तो आगे बच्चे अनेक वीडियो देखे बुक करार समय हो तो सीट पानी बा बुकिंग হয়নি, কেন কি আপনি হয়তো শেষের দিকে ফোন করে বুকিং করার চেষ্টা করেছিলেন নবমী বা দশমীর দিকে। এবারে এটি ষষ্ঠী থেকে একাদশী পর্যন্ত চলবে, ষষ্ঠী সপ্তমী অষ্টমী নবমী দশমী একাদশী পর্যন্ত। সো আগে যদি বুকিং করে নেন এক তো সিট কনফার্ম হয়ে যাচ্ছে আপনার, দেন তার উপরে 10% অফ। सारा आइटम गाइज मैं आपको एक साथ दिखा रहा हूँ, सारा आइटम लेके बैठ पाना भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि 50 प्लस से ज़्यादा आइटम है। तो वेज दिखाने के बाद अब हम नॉन वेज में जाएंगे, नॉन वेज में गाइज काफ़ी सारा पार्ट है, जैसे कि आपको यहाँ पर चिंगड़ी कटलेट देखने को मिलता है, तो इसके अंदर गाइज आपको चिंगड़ी माछ का कटलेट देखने को मिलेगा, एंड ये गाइज बटर फिश फ्राई। तो क्योंकि गाइज हम लोग जब फिश में अटैक कर ही चुके हैं, क्रिस्पी सॉफ्टी शानदार एंड टेस्टी, यहाँ पर गाइज आपको जो है प्रॉन भी देखने को मिलेगा, प्रॉन कटलेट। अब क्योंकि गाइज मैंने फिश में हाथ लगा लिया तो नॉन वेज में गाइज सबसे पहले मैं आपको फिश बता दूँ, कम से कम 5 to 6 टाइप्स ऑफ आपको फिश देखने को मिलेगा। सो ये है गाइज हमारे हेड शेफ। सो आपसे गाइज आपसे सर मैं पूछना चाहूँगा कि हर बार जो बंगाली फूड बुफे रहता है इसमें इतना ऑथेंटिक बंगाली टेस्ट कैसे आता है?
ये एक्चुअली हम लोग एक स्पेशल जैसे ये आलू झींगे आलू पोस्तो ये होटल का एक अलग टेस्ट होता है, घर का जो एक ऑथेंटिक टेस्ट होता है वो इसमें उसी है। उसी टेस्ट को लाने के लिए मेरा स्पेशल बंगाली स्पेशल क्विजिन जो बंगाली बनाता है सेफ जो लोग स्पेशली वो लोग बना रहे हैं उनको यहाँ से जो मेरे पास है अभी भी ऑलरेडी स्पेशली ऑथेंटिक जो ट्रेडिशनल क्विजिन जो है उसको बनाने के लिए स्पेशल मेरे पास सेफ है। तो ये जो मेरा टीम है ये लोग पूरा टोटल खाना बनाते हैं। ओके सो लगभग 5 to 6 टाइप्स ऑफ फिश है, कतला से लेके बाटा से लेके चारापोना से लेके छोटा चिंगड़ी से लेके मतलब सब कुछ ऑल वेराइटीज ऑफ फिश मिलेगा आपको, विद साथ में भी मटन एंड चिकन वो भी मिलेगा। वो तो है ही। चलिए इस दुर्गा पूजा क्या एक्स्ट्रा प्लान किया है? सारा तो ऑफर बारे में बताया, मेन्यू बताया, फूड आइटम मैंने ट्राई किया, आपका नवरात्रि स्पेशल वेज आइटम ट्राई किया, अब हम लोग जो है फिश में करेंगे। इसके अलावा क्या आप इस दुर्गा पूजा में मतलब किस तरह का डेकोरेशन, किस तरह का थीम? डेकोरेशन टोटल ट्रेडिशनल थीम रहेगा, पूजा थीम रहेगा, एकदम टोटल होममेड ट्रेडिशनल जो विलेज थीम रहेगा। बैंकेट हॉल पे इस बार भी बैंकेट हॉल इस बार भी बैंकेट हॉल बनेंगे। इस बार दो बुफे रहेगा, एक और इकोनॉमिक बुफे है जो 799 रहेगा और एक जो है प्रीमियम फूड बुफे जो है 1299 जहां पर आपको मटन एंड एक्स्ट्रा काफी सारे फिशेस देखने को मिलेंगे। बहुत सारे फिश 6 to 7 टाइप्स ऑफ फिश जैसे कि मोरोला माछ, बाटा माछ, पापना माछ, दोई कतला, प्रॉन चिंगड़ी माछ, मलाईकारी फेवरेबल आइटम्स जो है गाइस फिश, बंगाली का फेवरेट आइटम फिश। यहाँ पर आपको 6 to 7 टाइप्स ऑफ फिश देखने को मिलता है। तो कौन सा मछली यहाँ पर? मोरोला माछ। तो मछली गाइस मैं तो एक प्लेट में सिर्फ मछली सजाऊंगा और अलग से सिर्फ मछली खाऊंगा। ये गाइस छोटा छोटा मछली होता है मोरोला माछ। ये मैंने गाइस काफ़ी सारा जो है फिश ले लिया मोरोला माछ। एंड उसके बाद टेंगरा माछ, ये आपको रेस्टोरेंट में गाइस काफ़ी कम देखने को मिलता है। ये गाइस इस दुर्गा पूजा का ये गाइस आप देख सकते हो टेंगरा माछ, साइज देख सकते हो गाइस। अब मैंने टेंगरा माछ को रख दिया। अब गाइस सोर से बाटा दिया बाटा माछ। बाटा माछ एक तरह का फिश होता है एंड ये गाइस सोर से बाटा है मतलब पीसा हुआ सरसों के साथ बाटा माछ। ये भी गाइस मैंने जो है इसे रख लिया। अब गाइस पापदा भुना, पापदा माछ भी गाइस आपको देखने को मिलता है यहाँ पे। तो ये रहा गाइस पापदा माछ, इसे भी मैंने बिछा लिया। एंड ये गाइस दोई कतला, दोई कतला। यहाँ से मैं थोड़ा सा ग्रेवी ले लूँगा। एंड गाइस फेमस बंगाली चिंगड़ी माछ और मलाईकारी। यहाँ पर काफ़ी सारे चिंगड़ी है जो उतना मन आप उतना खा सकते हो, एक दो चार, क्योंकि सारा का सारा फूड जो है अनलिमिटेड है। तो ये मैंने सारा फिश जो है गाइस, इसके अलावा भी एचोड़ चिंगड़ी बहुत कुछ आइटम है, ये आपको सिर्फ और सिर्फ दुर्गा पूजा में देखने को मिलेगा। मैंने गाइस जो बेस्ट हाइलाइट्स आइटम है वो मैंने गाइस आज आपको जो है ट्राई करके बता रहा हूँ। तो इसे आप बिल्कुल ही कोई भी रोटी या लूची के साथ मत खाना, फूल को लूची हमेशा गाइस घी भात के साथ आप खा सकते हो। फिलहाल जब मैंने मछली ले ही लिया है तो मैं अब एक एक मछली ट्राई करूँगा। सबसे पहले ट्राई करूँगा गाइस चिंगड़ी माछेर मलाईकारी। उफ, जस्ट लुक एट द गोल्डन कलर, टू मच स्ट्रॉन्ग जो अरोमा है। तो चिंगड़ी माछ में गाइस जो है मलाईकारी रहता है एक्चुअली पीसा हुआ कूटा हुआ नारियल, जिसकी वजह से ये थोड़ा स्मूथ टेस्ट होता है, बहुत ज़्यादा तीखा नहीं होता है। आपको अगर तीखा लेना है गाइस तो ये सोर से बाटा, तीखा के लिए गाइस मैं ट्राई करूँगा बाटा माछ। सोर से बाटा दिए बाटा माछ, तो बाटा माछ गाइस होता है थोड़ा सा तीखा। थोड़ा सा स्पाइसी। एंड अब ट्राई करेंगे गाइस टेंगरा माछ। रहा गाइस मोरोला माछ, इसमें कांटा चुनने की कोई जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आप सोच रहे हो गाइस कि मैं स्पून से खा रहा हूँ, बंगाली कूड़े मैं हाथ से खाऊंगा। मैं जस्ट अभी ट्राई कर रहा हूँ फिश को टेस्ट करने के लिए, इसके बाद मैं राइस के साथ इसे खाऊंगा। एंड ये रहा गाइस दोई कतला। तो मैंने गाइस जो है पेटी वाला पीस लिया, क्योंकि पेटी वाला पीस में गाइस आप देख सकते हो कांटा एक तरफ फिश एक तरफ, और इसके साथ मैं थोड़ा सा ग्रेवी लूँगा दोई और मस्टर्ड ऑयल का जो एक पेस्ट है। अब क्योंकि गाइस थोड़ा तीखा चाहिए तो ये मैंने ले लिया ग्रीन चिली। फेवरेट फिश में अगर मैं बात करूँ तो प्रॉन तो सबका फेवरेट होता है,
बाटा माछ एंड कतला, ये मेरा फेवरेट है। सो यहाँ पर गाइज मैंने एक बंगाली थाली जो है सजा लिया है, बाटा माछ, पापदा माछ, छेर माथा दिए मूंग डाल, बांगाली स्पेशल वेज छैचड़ा और चिंगड़ी माछ। एखे हमें आकटी माछ नेब से हे दई कतला, क्या कि आगे दई कतला डेखेल आलदा कर আমার খুব ভালো লাগলো। তাই আমি আরেকটি গাইজ এখানে দই কাতলা সাজিয়ে নেবো, সাথে উপত্যকা অল্প কাঁচা তেল আর দইয়ের গ্রেভি আর কয়েকটা চিংড়ি মাছ। চিংড়ি মাছ গাইজ আমি এখানে সাইডে আবার নেওয়ার চেষ্টা করব। তো আমার গাইজ বেঙ্গলি থালি আরেকটি রেডি হয়ে গেল। এডি হচ্ছে মাছ দিয়ে গাইজ ভাত খাওয়া যায়, শুধু মাছ খেয়েছিলাম আগের বার, এবারে ভাত, ঘি ভাত, মাছ, মুগ ডাল। তো এটি রইল মাছের মাথা মুগ ডাল দিয়ে। गाइस हम लोग जो है मेन आइटम पे अटैक करने वाले हैं, सेटा होच्छे एर आगे जो अपनारा वीडियो देखे तो अपनारा जानें जामा के मटन कषार साथे गोटा और गरम मसला दिए बनानो एक खासिर मांस आमी खाबो होच्छे बासंती पोलाव एर साथे। थोड़ा सा गाइस हम लोग इसमें ले लेंगे बासंती पोलाव और इसके साथ गाइस ऑलवेज बासंती पोलाव अगर मीठा हो, थोड़ा सा लाइट मीठा होता है और थोड़ा गर्म होता है, इसमें घी होता है, काफ़ी सारे फ्लेवर होता है, थोड़ा सा स्वीट होता है इसके साथ, इसीलिए गाइस जो है एकदम तीखा वाला मटन चाहिए। तो मसाला दिए खासिर मांस, दो ही कॉम्बिनेशन गाइस मैं आपको बताऊंगा। मटन आप ट्राई करना बासुंदी पुलाव के साथ और चिकन ट्राई करना आप राइस के साथ। यहाँ पर गाइस एक चिकन लेग पीस भी ले लेते हैं हम लोग और थोड़ा सा राइस भी। तो ये दो कॉम्बिनेशन गाइस मुझे जो है अच्छा लगता है, राइस के साथ चिकन एंड मटन के साथ बासुंदी पुलाव। एंड गाइज ये मेरा सबसे फेवरेट आइटम, इसके साथ मैं आपको चिकन लेग पीस के साथ मैं थोड़ा राइस खाना पसंद करूँगा। तो आज गाइज हम लोगों ने सब कुछ ट्राई कर लिया, मटन, चिकन, फिश, प्रॉन्स सब कुछ ट्राई कर लिया गाइज। ये सब कुछ आपको मिल सकता है प्रीमियम फूड बफे में जो 1299 में आता है। अगर आप एडवांस बुकिंग करते हो तो 10% का डिस्काउंट है। और अगर गाइज आपको मटन पसंद नहीं है तो आई सजेस्ट यू बुक फॉर इकोनॉमी जो फूड बफे वो 799 में आता है, तो आप उसे बुक कर सकते हो। वहाँ पर आपको मटन नहीं मिलेगा, फिश मिलेगा, चिकन मिलेगा, प्रॉन मिलेगा एंड इतने सारे जो है नवरात्रि स्पेशल वेज आइटम है वो भी मिलेगा बंगाली फूड बफे। सो अगेन गाइज मैंने जो है डिस्क्रिप्शन में नंबर दे रखा है, आप चाहो तो कॉन्टैक्ट कर सकते हो, बुकिंग के लिए 10% का ऑफ रहेगा। तो अब हम लोग गाइज जो है अपने डिज़र्ट की तरफ चलेंगे। हमारे पास है गाइज राबड़ी और जलेबी। तो ये गाइज हमारे पास उसके अलावा गाइज हमें मिलता है लैंगचा एंड कोमला भोग। आप चाहो तो गाइज लैंगचा को जो है आइसक्रीम के साथ खा सकते हो या फिर यहाँ पे हमें जो है राबड़ी मिलता ही है देखने को, तो मैं इसके साथ भी ले सकता हूँ। तो ये हमारा रहा गाइज स्वीट डिश। इसके बाद हमारे पास आइसक्रीम भी है जो कि हमें सबसे लास्ट में लेना है, अगर मैं पहले मंगा लेता तो वो गल जाती। तो ये हमारा गाइज लैंगचा। सो ये गाइज हमारा आज का डिनर का आखिरी आइटम, आपके अनलिमिटेड फूड बुफे का जो आखिरी आइटम सेटा होच्छे आइसक्रीम। एटा ए आज मेनू सब थेके श्रेष्ठ आइटम जेटा आमरा खाबार खाबार पोरे खाच्छी। आइसक्रीम टी आमी प्रतिबार खाई, जेटा होच्छे बटरस्कॉच आइसक्रीम 799। 40-টিরও বেশি फूड आइटम থাকবে बेंगली फूड आइटम इकोनॉमिक फूड बफे पर पर्सन 799 ষষ্ঠী থেকে একাদশী, ষষ্ঠী, সপ্তমী, অষ্টমী, নবমী, দশমী, একাদশী। এই বছর গাইজ দুর্গাপুজো অষ্টমী নবমী একদিনে হয়েছে, কিন্তু ফান্ড আপনাদেরকে অষ্টমী নবমী আলাদা আলাদা করে খাবারের অফার থাকবে, লাঞ্চ এবং ডিনার দুপুর 12টা থেকে বিকেল 4টে অবধি। তো সন্ধ্যে 7টা থেকে রাত 12টা-1টা পর্যন্ত এই আনলিমিটেড ফুড বুফে ডিনার অ্যান্ড লাঞ্চ চলবে। ইকোনমি ফুড বুফে গাইজ যেটা 799 আর হচ্ছে প্রিমিয়াম ফুড বুফে যেটা 1299। সো আনলিমিটেড এই ফুড বুফেটি আপনি থাকছে। ভিডিওটি গাইজ কেমন লাগলো জানাবেন আর এই ফুড বুফেটি গাইজ আপনি মিস করবেন না। আগের বছর এরকম আমি শুনেছিলাম
कि অনেকে ফোন করেছেন আপনারা ফোন পাননি বুকিং পাননি তার কারণ হচ্ছে আপনারা লেট করলে হয়ে যাবে কারণ কি লিমিটেড সিট আছে এট এ টাইম 600 পিপল বসে লাঞ্চ ডিনার করতে পারে আর তাড়াতাড়ি বুকিং করলে এমনিতেই 10% ডিসকাউন্ট হয়ে যাবে এমনিতেই অ্যাফোর্ডেবল অগ্রিম বুকিং করলে আরও অ্যাফোর্ডেবল হয়ে যাবে সো ভিডিওটি কেমন লাগলো জানাবেন ভিডিও গাইস কেমন লাগলো জরুর বানা মিলতে গাইস নেক্সট ভিডিও মে তব তক লিয়ে বাই।